अक्सर ठंडी के मौसम में खांसी हो जाती है। सीने में घड़-घड़ की आवाज़ हो, ऐसा लगे सीने में बलगम जमा हो और बाहर ना निकल पा रहा हो, बहुत ज़ोर की खांसी हो, खाँसते-खाँसते सीने में साथ में दर्द भी हो, तो इसमें इसका मेडिसिन है, होम्योपैथी मेडिसिन है, एंटिम टार्ट 30। आप 30 पोटेंसी में या 200 पोटेंसी में सुबह-शाम या 3 बार इसको ले सकते हैं। काफ़ी लाभदायक मेडिसिन है। धन्यवाद।